Okay, hello everyone. Today with the same topic we are starting, and few numericals we have done. We are starting with some more numericals. I think you have watched the previous video, and if you have not watched, please watch it. The questions which we are doing, they are very important. Okay, you will get something from these questions in your board examination. So they are very important questions. So please, if you have not watched the video, please watch it. You will not get anything, you will not understand the things if you are not watching the videos. So we are starting few more important numericals from the machine chapter. So let me start with the numericals. Don't worry about the question I will send you on the WhatsApp. Please see the solution, even solution I will send you, but please see ke how we are doing. The question is in a movable pulley. We are having a movable pulley. Movable pulley means ke which can move. So this is the movable pulley, and the load is 100 Newton. Now what we have done, we have arranged the load here. So the value of L is how much? It is 100 Newton. From here we can put an effort. So E, and the mechanical efficiency of this pulley is given to us. Efficiency is how much? Efficiency is 100, and VR we have to find, velocity ratio we have to find, and we have to find the value of effort we have to find, and we have to find the mechanical advantage. Okay, so this is your question. Now we don't have need, this velocity ratio is not required. Now see here, let us see ke ek to mechanical advantage find out karna hai aur ek effort find out karna hai. Efficiency is given to us, and it is what? It is a movable pulley. The load is attached here. Now now see here how to find out the mechanical advantage. Mechanical advantage for pulley will equals to distance moved by effort upon distance moved by load. This is the formula, but both the things are not given to us, but we know how to calculate. Now see here ke if suppose isko hum log jab effort lagayenge to isko suppose 1 meter hum log niche drag kar rahe hain, then what happen? 1 meter isko drag karenge to load half meter upar jayega. That means the distance kitna move hoga, just जो भी हम लोगों ने एफर्ट लगाया है लगाने पे, तो डिस्टेंस एफर्ट मूव कर रहा है उसका जस्ट हाफ लोड मूव करेगा. इसको अगर हम लोग 2 मीटर ऊपर ड्रैग कर रहे हैं, 2 मीटर हम लोग इसको नीचे खींच रहे हैं, तो देन व्हाट हैपन, जो लोड है इट गोज बाय 1 मीटर. सपोज इसको मैं एक्स मीटर ऊपर खींच रहा हूँ तो लोड एक्स बाय 2 जाएगा. तो दैट मीन्स इसको लेट कर लेते हैं कि डिस्टेंस मूव बाय लोड कितना, मूव बाय एफर्ट will be how much, x is x, then distance moved by load will be how much, x by 2. Now put the values here. So DE is how much x, DL is how much, x by 2. Solve karo isko, x into 2 by x, xx get cancelled and we are getting 2. So mechanical advantage kitni aa gayi hai, 2. After this we have to find the velocity ratio. Velocity ratio find out करने के लिए we know the formula के velocity that efficiency of a machine equals to how much, efficiency equals to mechanical advantage upon velocity ratio, and mechanical advantage we have already find out, it is 2, and efficiency is given to us. Efficiency is how much? Efficiency of the machine is efficiency of the machine is how much? It is 100. So now put the values here. Efficiency kitna ho gaya? 100 ho gaya. Mechanical advantage is how much? We have calculated, it is 2. Velocity ratio, so velocity ratio will be how much? VR equals to 2 by 100, cancel out kiya, so we get 1 upon 50. So velocity ratio is 1 by 50. अब क्या फाइंड आउट करना है? अब फाइंड आउट करना है एफर्ट रिक्वायर्ड, मींस के ई को फाइंड आउट करना है. सो ई विल बी इक्वल्स टू, वी नो के मैकेनिकल एडवांटेज के लिए एक और फॉर्मूला है, दैट इज लोड अपॉन एफर्ट. मैकेनिकल
मैकेनिकल एडवांटेज कितनी है, 2 है, लोड इज गिवन टू अस इट इज 100 एंड एफर्ट इज हाउ मच वी हैव टू फाइंड. सो एफर्ट कितना हो जाएगा, 100 बाय 2 काटो इसको, सो वी गेट 50. सो एफर्ट इक्वल्स टू हाउ मच, इट इज 50 न्यूटन. सो 3 थिंग्स वी हैव कैलकुलेटेड, इट इज नॉट रिक्वायर्ड, एफिशिएंसी इज नॉट रिक्वायर्ड, बट वी हैव फाइंड इट आउट. एक और ऐसे ही क्वेश्चन देखते हैं. द क्वेश्चन इज अ मशीन यूज्ड टू लिफ्ट अ मास ऑफ 100 केजी. इट इज से क्वेश्चन नंबर 2 है ये. द मशीन यूज्ड टू लिफ्ट अ मास ऑफ 100 केजी, दैट मींस लोड इज गिवन टू अस इट इज 100 केजी टू अ वर्टिकल हाइट. हाइट इज गिवन टू अस हाउ मच, वर्टिकल हाइट विल बी हाउ मच, 10 मीटर. ओके, वर्टिकल हाइट है 10 मीटर. इन टाइम इज ऑल्सो गिवन टू अस, टाइम इज गिवन टू अस 40 सेकेंड. सो दीज थिंग्स आर गिवन टू अस एंड द वैल्यू ऑफ जी इज ऑल्सो गिवन टू अस. वी हैव टू टेक 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, दिस इज द वैल्यू ऑफ जी. सो दीज थिंग्स आर गिवन टू अस. सो वट वी हैव टू फाइंड, वी हैव टू फाइंड पावर ऑफ मशीन एंड एफिशियंसी ऑफ द मशीन इज हाउ मच, 75% से. एफिशियंसी कितनी है, 75% है. पावर ऑफ द मशीन फाइंड आउट करनी है. सो हाउ टू फाइंड आउट पावर के लिए फॉर्मूला हम लोगों के पास क्या है, टी इक्वल्स टू हाउ मच, डब्ल्यू अपॉन टी. यहां पे जो डब्ल्यू होगा वो क्या होगा, इट इज इक्वल्स टू द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द मशीन. सो डब्ल्यू इक्वल्स टू एम जी एच वी कैन से अपॉन टी. सो एम कितना है, एम इज गिवन टू अस इट इज 100, जी है 10 और एच भी कितना है 10 है. टाइम कितना है 40 है. सो इसको काट दो. सो पी इक्वल्स टू सॉल्व करो इसको, तो 0 से 0 कट गया, 4 कटा, 25 10 कितना आ गया, 250 वॉट. सो पावर इज हाउ मच, 250 वॉट पावर निकल गई है. अब क्या करना है, बट बाय द एफिशिएंसी इज गिवन टू अस, एफिशिएंसी 75%. सो दैट मींस एफिशिएंसी मशीन की कितनी है, 75%. इसके बाद क्या करना है, ये तो हम लोगों ने पावर मशीन की निकाल दी. ही इज ऑल्सो सेइंग यू टू फाइंड आउट द इलेक्ट्रिकल पावर कंज्यूम्ड. ओके, इलेक्ट्रिकल पावर कंज्यूम्ड. अब देखो क्वेश्चन में ट्विस्ट कहां पर है. क्वेश्चन में मशीन की एफिशिएंसी कितनी है, 75%. दैट मींस अगर हम लोग 100 जूल्स इनपुट करें, मींस के अगर हम लोग 100 जूल्स इनपुट करें तो हम लोगों का आउटपुट कितना मिल रहा है, 75% मिल रहा है. मींस के 75 मिल रहा है. सो अगर एफिशिएंसी मशीन की कितनी है, 75% है, देन पावर कंज्यूम कितना हो रहा है, 250 वॉट हो रहा है. यूनिटरी मेथड आई एम यूजिंग. एफिशिएंसी मशीन की अगर 1 होगी या 1% होगी तो पावर कंज्यूम कितना होगा, 250 अपॉन 75. एफिशिएंसी अगर मशीन की एफिशिएंसी 100% होगी, मींस इतना एनर्जी हम लोग देंगे तो 250 अपॉन 75 इंटू 100. सॉल्व आउट कर लो इसको. सो नो नीड ऑफ कटिंग जीरो, कटिंग रहा है किसी से. सो 3 जा 25, 3 जा 25, 10 जा. सो व्हाट वी गेट, दिस मच, 1000 अपॉन 3. सॉल्व आउट करेंगे तो 3.3 वॉट विल बी द पावर कंज्यूम्ड बाय द मशीन. मींस के इनपुट इतना करोगे, इतनी पावर आप दोगे, तो दैट मींस आउटपुट आपको 250 वॉट का मिलेगा. सो दिस इज द different type of question. ऐसे questions बहुत कम है. So you can take it as के different type का question है ये. ऐसे question book के अंदर बहुत कम है. So after this one more question, let us do one more question. Say एक question करते हैं lever से. Let us do one more question. Okay, so एक और छोटा सा question देख लेते हैं फटाफट. Say the question is,
लेंथ ऑफ द सेकेंड ऑर्डर लीवर, एक लीवर है सेकेंड ऑर्डर, मीन्स एफ ली एफ एल, एल मीन्स लोड इज इन बिटवीन, लोड बीच में होगा, ये फलक्रम है और ये क्या है एफर्ट है. ही इज सेइंग यू द लेंथ, इसकी लेंथ इज गिवन टू अस, इट इज 100 मीटर. ये आपका क्या हो गया, ये लोड है, ये हो गई लोड आर्म और ये हो गई आपका एफर्ट आर्म. सो एफर्ट आर्म की लेंथ कितनी है, इट इज 100 सेंटीमीटर वी कैन से. एंड लोड आर्म कितनी है, लोड आर्म विल बी हाउ मच, द लोड आर्म इज इक्वल्स टू, इट इज गिवन टू अस, इट इज 60. ये कितना है 60, लोड आर्म इज 60. सो वट वी नीड टू फाइंड, ही इज आस्किंग यू कि यहां पे हमने एक लोड लगा दिया, द वैल्यू ऑफ लोड इज गिवन टू अस, द वैल्यू ऑफ लोड इज 10 kg. सो एफर्ट ही इज आस्किंग यू. सो सिंपली इसमें क्या लगेगा, प्रिंसिपल ऑफ लीवर मीन्स लोड इंटू लोड आर्म इक्वल्स टू एफर्ट इंटू एफर्ट आर्म. सो एफर्ट फाइंड आउट करना है तो ई विल बी इक्वल्स टू लोड इंटू लोड आर्म अपॉन एफर्ट आर्म. सो बाय पुटिंग द वैल्यूज वी कैन सॉल्व इट, सॉल्व आउट दिस क्वेश्चन. सो यू कैन पिक अप सम मोर क्वेश्चंस, इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन आस्क मी, यू कैन आस्क मी ऑन द व्हाट्सएप. बट द प्रॉब्लम विल ओनली अराइज व्हेन यू आर डूइंग द क्वेश्चंस एंड वॉचिंग द वीडियोज कंटिन्यूअसली. So please see the video and do the questions from your book. Okay, in the next video, we are starting with electric current. That is very important chapter. So don't miss the video from the electric current. Thank you very much.